જોઈ શકો છો તમે અહીંયા રામ ને સીતાજી નો ફોટો આપેલો છે આપણા માટે ખૂબ જ ગર્વ લેવા જેવી વાત છે કે આપણા ભારત દેશમાં અયોધ્યા બનવા જઈ રહી છે તો તો એનો પ્રતિષ્ઠા મહોત્સવ શરૂ થશે મિત્રો આપણે રામની નિમંત્રણ પત્રિકા આવી છે આપણને તો એ હું તમને બધાને શેર કરવા જઈ રહી છું કે કાર્યક્રમ શું શું છે કે દિવસેથી થી કાર્યક્રમ સ્ટાર્ટ થશે તો બધા લોકોએ મારી ચેનલ ને લાઈક કરજો અને છેલ્લે કોમેન્ટમાં બધા લખશે જય શ્રી રામ तो चलो आज वीडियो शुरू करिये <coughs> प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की टाइमलाइन सोलह जनवरी से शुरू हो जाएगा प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम <coughs> सत्रह जनवरी को मूर्ति के साथ अयोध्या धाम में भव्य शोभा यात्रा निकलेगी सत्रह जनवरी को मूर्ति ने साथ पच्चीस अठारह जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा की विधि होगी अठारह जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा की विधि प्रारंभ होगी पची उग्निश जनवरी को अग्नि अग्नि की स्थापना होगी हवन होगा फिर बीस जनवरी को मंदिर के ग्रभगृह में सरयू से लाए गए 21 जनवरी को लाल लल लाए गए पानी एक सौ पच्चीस कलशों से दिव्य स्नान कराया जाएगा 21 जनवरी को लाल लल्ला को एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस कलशों से दिव्य स्नान कराया जाएगा बाविस जनवरी को मुरक्षशिरा नक्षत्र में प्रा होगी प्राण प्रतिष्ठा नक्षत्र में प्राण प्रतिष्ठा होगी संपूर्ण विश्व के श्री राम भक्तों से श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र का निवेदन है विश्व के राम भक्तों से निवेदन है माता एवं बहनों एवं भाइयों आगामी पोष शुक्ल द्वादशी विक्रम सवन 2080 सोमवार दिनांक 22 जनवरी 2024 के शुभ दिन प्रभु श्री राम के बाल रूप नूतन विग्रह को श्री राम जन्मभूमि में बन रहे नवीन मंदिर भूतल के गर्भगृह में विराजित करके प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी इस अवसर पर अयोध्या में अभूतपूर्व आनंद का वातावरण होगा आप भी प्राण प्रतिष्ठा के दिन पूर्वा ग्यारह बजे अपराह एक बजे के मध्य अपने ग्राम मोहल्ले कॉलोनी में स्थित किसी भी मंदिर में आस पड़ोस के राम भक्तों को एकत्रित करके भजन कीर्तन टेलीविजन अथवा कोई भी पर्दा एलईडी स्क्रीन लगाकर के प्राण समारोह को समाज को दिखाए श्वनि घंटा नाद आरती करे प्रसाद का वितरण करे कार्यक्रम का स्वरूप मंदिर केंद्रित करे अपने मंदिर में स्थित देवी देवता का भजन कीर्तन आरती पूजा तथा श्री राम जय राम जय जय राम इस विजय मंत्र का 108 बार सामूहिक पाठ भी कर सकते हैं सभी देवी देवताओं को प्रसन्न हो गए संपूर्ण भारत का वातावरण सात्विक एवं राममय हो जाएगा प्राण प्रतिष्ठा समारोह दूरदर्शन द्वारा सीधा प्रसारित हो किया जाएगा उनके चैनलों के माध्यम से भी प्रसारण किया जाएगा प्राण प्रतिष्ठा के दिन सायंकाल सूर्यास्त के बाद अपने घर के सामने देवताओं की प्रसन्नता के लिए दीपक जलाए दीप मालिका सजाए विश्व के करोड़ों घरों में दीपोत्सव मनाया जाए। आपसे निवेदन है कि के के दिन अपराण प्रभु रामलला तथा नवनिर्मित मंदिर के दर्शन हेतु अपने अनुकूल समय अनुसार अयोध्या जी में परिवार सहित पधारे श्री राम जी की कृपा प्राप्त करें સો લોકો કોચાને કા પ્રયાસ કરે થેન્ક યુ મિત્રો જો તમને મારો વિડીયો ગમ્યો હોય તો કોમેન્ટ બોક્સ માં શ્રી રામ જરૂરથી લખજો અને મારી ચેનલ ને કરવાનું ભૂલશો નહીં થેન્ક યુ